वरुण मेरा बच्चा, लव यू बड़ू। थैंक यू सर। क्या बात है बड़ू, आई लव यू। आई लव यू टू। मैं एक बहुत बड़ा गिफ्ट लेके आया वरुण तेरे लिए बड़ू। सच में? हाँ, एक मिनट, किधर है बड़ू? ठीक है। ये मैं बड़ू लोहे का कच्चा लेकर आया हूँ आपके लिए। ये क्यों लेके आए लोहे का कच्चा? अरे बेड़ू, मैं भेड़िए में देखा इनको, जब ये भेड़िया बनते सबसे पहले इनका कच्चा फटता है।